अरे भाई, आपने उत्तम केवट चैनल को सब्सक्राइब किया कि नहीं किया? कर लो मेरे भाई अभी। आगे खूंखार एक्टर हमारे मिथुन जी और कहने लगे, बस नेताजी बस, अब एक लफ्ज भी निकाला तो अपन भी चुप नहीं बैठेगा। देश की अर्थव्यवस्था इतनी नीचे जा रही है और आप लोग आपस में ही लड़ाई कर रहे हो, हिंदू मुसलमान कर रहे हो। एक बात कान खोलकर सुन लीजिए नेताजी, हमारा भारत हा से हिंदू होता है और मां से मुस्लिम होता है। दोनों को जोड़ दिया जाए तो हम होता है। हम कभी अलग नहीं हो सकते, समझे? अब तेरे नाम का कुत्ता पालो। हाँ, हम लोग कभी नहीं अलग हो सकते, समझा? डर गया? मेरे को बड़ा मजा आता जब कोई डरता है, पता चलता उसको अपने जिंदगी के बारे में परवाह है। और माँ कसम, जिसको अपने जिंदगी के बारे में परवाह होता है ना, उसको मारने का मजे कुछ और आता है। मैं तेरे को वहां तक पहुंचा देगा, बाकी आगे पहुंचना तेरा काम। जा रहे हैं अपन। कादर खान, अबे बेईमानी के कीड़े, तू तो बेईमानी का वो बीज है। मैं तो तुझे उसी दिन पहचान गया था कि तो बेईमानी का ऐसा बीज है जो हमारे देश को धीरे धीरे खोखला कर देगा। एक कादर भाई। अजय देवगन, सही कहा तुमने, बिल्कुल सही कहा। मेरे जैसे कपड़े पहन लेने से तुम सुल्तान मिर्जा दिख तो सकते हो, लेकिन सुल्तान मिर्जा कभी बन नहीं सकते। बाकी सभी लोगों से कहना चाहता हूँ, एक साथ बोलो, छुपा केसरी, ट्रिपल पान मसाला, दाने दाने में कैसा का दम। चलो, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके शेयर कर देना। अरे क्या है, भगवान का दिया हुआ सब कुछ है, इज्जत है, दौलत है, शौहरत है। क्या करूं, 8 लाख सब्सक्राइबर भी है, लेकिन वीडियो पर व्यूज नहीं आते। ना आवाज निकालने की छोटी सी कोशिश थी। वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों में शेयर करना। जा रहा हूं, कोई फिल्म नहीं है तो चलती रहेगी। नाना की वीडियो है, तेज बोलूंगा तो लोग कहेंगे तेज बोलता है। जा रहा हूं, जय हिंद जय भारत, सब कुछ चलेगा। है वीडियो को शेयर। अपने टैलेंट का प्रमाण पत्र लेकर सोसाइटी में झंडा गाड़ने निकले हो, पहले सही व्यक्तित्व के समक्ष दांत निपोड़ना सीखो, और नहीं सीख पाए तो जिंदगी झंड बाहो भिया, फिर भी घमंड बा। अद्भुत, एकदम अद्भुत, अद्भुत भैया। अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को शेयर करिए, और नहीं अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करिए। उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ, देखिए आपको तेज बोलने की आवश्यकता नहीं है। यदि आप धीरे बोलते हैं फिर भी मैं सुन सकता हूं। देखिए, हमारे भारतीय जनता पार्टी से किसी भी प्रकार की त्रुटि होती है तो आप उसका उल्लंघन कर सकते। देखिए, कौन कहां से बोल रहा है इसकी चिंता मत करिए। बकरे की अम्मा कब तक खैर बनाएगी। जा रहा हूं, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर देना। योगी आदित्यनाथ जी आ गए तो अखिलेश यादव कहां से पीछे हट सकते, वो भी आ गए। देखिए भाई, आप तेज बोले या स्लो बोले, आने वाला वक्त बताएगा। मैंने तो नेताजी से भी बातें कर ली है। और रही बात विकास की, तो आप देख रहे किस तरीके से उत्तर प्रदेश में विकास हो रहा है। देखिए, जब एक मुख्यमंत्री ये शब्द यूज करता है, उनको ठोक दो, तो सोचो हमारी जनता पे क्या असर पड़ेगी। आप खुद ही सोचो। अखिलेश यादव और योगी जी आ गए तो लालू प्रसाद यादव कहां से पीछे हट सकते, वो भी आ गए। पागल, बात करता है। मोदी जी कहते हैं हम दो हमारे दो। पहला हमारी बात तो सुनिए। मोदी जी कहते हैं हम दो हमारे दो, और हम लालू प्रसाद यादव कहता हूं जितना होता है होने दो। पागल कहीं का, मारेंगे तुमको रोल पे और जाके गिरोगे पोल पे। बात कर रहा है, शेयर कर दीजिए वीडियो को। दोस्तों, तो आप सभी कैसे हो? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। मैं मिमिक्री आर्टिस्ट सिराज। आप सभी ने हमें बहुत प्यार दिया। 6 मिलियन तक लोगों ने देखा, मुझे यकीन नहीं था, लेकिन इतना प्यार देने के लिए शुक्रिया। कुछ लोग तो कमेंट में ये भी कहते हैं कि पीछे से टेप रिकॉर्डर बजाया जाता है, लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है। पीछे तो खंडर ही है, टेप रिकॉर्डर तो है ही ना। तो